भयंकर से भयंकर सूखी खांसी दोस्तों या कफ वाली खांसी, खांसी कैसी भी हो, यहाँ पे मैं आपको 3 रेमेडी बताने वाली हूँ। इसमें से बस आपको ये डिफरेंस जानना ज़रूरी है कि आपको खांसी सूखी है या फिर कफ वाली है या सर्द गर्म की है। बस उसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों आप ये वीडियो पूरा देखना, तभी आपको ये डिफरेंस समझ में आएगा कि सूखी खांसी में आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, कफ वाली खांसी में इसका इस्तेमाल कैसे करना है, और सर्द गर्म की जो खांसी है, किसी किसी को क्या होता है जैसे सर्दी जुकाम में दवा ले लेते हैं उससे कफ जमा हो जाता है और वो काफ़ी समय तक चेस्ट में जमा रहता है दोस्तों, उससे बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। तो यहाँ पे मैं आपको बिना दवाई के पूरा कफ निकालने के लिए यहाँ पे बहुत ही बड़ी ऐसी रेमेडी दे रही हूँ। अगर आपको सूखी खांसी है तो भी फ़ायदा करेगी, उसके लिए भी रेमेडी है, और कफ वाली खांसी है तो भी आपको बेहद फ़ायदा करेगी। 3 तरीके बताऊँगी, सिर्फ आपको जानना है तो डिफरेंस आप किस खांसी में इसका इस्तेमाल कैसे करें। ये रेमेडी आप बच्चों से लेकर बड़ों तक दे सकते हो, कोई भी ले सकता है, जेंट्स, लेडीज या बच्चे या बड़े कोई भी। तो इसके लिए हमें सिर्फ यहाँ पे पहले नुस्खे के लिए 2 चीज़ें लगेंगी दोस्तों, जिसमें एक हम लेंगे सफ़ेद वाले तिल और उसके साथ में थोड़ी सी हमें लगेगी खड़ी मिश्री यानी डले वाली धागे वाली मिश्री। इस नुस्खे के लिए आपको दोस्तों यहाँ पे मिश्री ही लेनी होगी, ना तो इसकी जगह आपको गुड़ लेना है और ना ही आपको इसकी जगह चीनी या शक्कर का इस्तेमाल करना है, सिर्फ आपको खड़ी मिश्री लेनी होगी। बस अब इसका बनाने का तरीका बता देती हूँ। बिल्कुल कम रेट में ये बनने वाली रेमेडी है दोस्तों, लेकिन इतनी ज़्यादा कारगर है, अगर आप एक दिन ही इसको आजमा लेंगे तो आपको 80% तक आराम आ जाएगा। तो चलिए इसको बना लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है, 1 गिलास पानी ले लेना है और उसको गर्म होने के लिए रखेंगे यहाँ पे। जब पानी में अच्छी तरह से बॉईल आ जाएगा यहाँ पे, इसको पहले हम उबालेंगे। ठंडे पानी में हमें कुछ भी नहीं डालना है। इस तरह से जब ये खोलने लगेगा ना, उसके बाद में आपको सिर्फ 1 चम्मच, जिससे आप खाना खाते हैं ना डेली, उस चम्मच का यहाँ पे इस्तेमाल करना है। 1 चम्मच सफ़ेद तिल भरकर इसके अंदर आपको डाल देने हैं। तिल डालने के बाद में हम इसको कम से कम यहाँ पे 5 मिनट तक बॉईल करेंगे। इसमें डालेंगे 1 चम्मच ही हम यहाँ पे मिश्री। दोनों चीज़ों को हमें बिल्कुल अच्छे से 5-6 मिनट तक बॉईल करना है। जब इसमें इस तरह का उबाल आ जाता है तो आप गैस का फ्लेम कम कर दें और इसको तब तक पकाएं जब तक कि ये अपनी क्वांटिटी से आधा रह जाए। तिल के अंदर दोस्तों इतने ज़्यादा पोषक तत्व होते हैं जितने आपको सब्जी या फल से भी नहीं मिलते हैं। इसके अंदर विटामिन, कैल्शियम, प्रोटीन, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, कार्बोहाइड्रेट्स की भरपूर मात्रा होती है, जो आपके शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है, और उतना ही फ़ायदा आपको ये यहाँ पे सूखी खांसी में करेगी दोस्तों। अब ये बनकर तैयार हो गया है, अपनी क्वांटिटी से ये आधा रह गया है, बस इतना ही बॉईल करना है। अब आप इसको छानकर हल्का गरम गरम जैसे चाय पीते हैं ना, उस तरह से पीना। अगर आपको कितनी भी पुरानी सूखी खांसी है, आप देखेंगे 3 दिन में खांसी पूरी तरह से आपकी ठीक हो जाएगी। बस ये हमारा जो नुस्खा था ये सूखी खांसी के लिए था। अब आपको कफ वाली खांसी में या हर तरह की खांसी में इसको कैसे तैयार करना है, अभी तक का जो प्रोसेस किया हमने वो सेम रहेगा दोस्तों। अब इसके अंदर हम डाल लेंगे यहाँ पे बिल्कुल छोटा सा अदरक का टुकड़ा, यानी 1 इंच अदरक का टुकड़ा ले ले, उसको ग्रेट करके या फिर आप कूट कर इसमें डालें। अदरक जो है आपको सर्दी जुकाम में निजात दिलाने के साथ साथ ये आपके इम्यून सिस्टम को भी बेहतर करती है दोस्तों। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, आप बिंदास अपना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा कारगर है ये कफ वाली खांसी के लिए। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ी सी चाय पत्ती। अगर आप कड़क चाय पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, और कम पत्ती की चाय आपको पसंद है तो कम भी डाल सकते हैं। अब इसमें 2 तुलसी के पत्ते डालेंगे। ये मेरे जो तुलसी के पत्ते हैं थोड़े से बड़े हैं, अगर छोटे हैं तो 4-5 तक भी डाल सकते हो आप। बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं खांसी, जुकाम, सर्दी के लिए दोस्तों तुलसी की पत्ती। और साथ में मैंने यहाँ पे 1 हरी इलायची, 2 काली मिर्ची और 1 लौंग ली है। बस इससे ज़्यादा इसमें हमें और मसाले नहीं डालने हैं, सिर्फ इनको हम उबाल कर लेंगे बिल्कुल अच्छे से। जब इनको उबलते हुए 1-2 मिनट हो जाएंगे दोस्तों, तो हम इसके अंदर डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा दूध। इसको बिल्कुल चाय के जैसे बनाएंगे। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं ना तो दूध डाल के दे दे, और अगर आप इसे काली पी सकते हैं तो छानकर आप काली चाय पी सकते हो। ऊपर से हल्का सा नींबू भी डाल सकते हैं आप इसमें। बस अब इसको बिल्कुल अच्छे से उबाल लेना है आपको, बिल्कुल काढ़े के जैसे। ये भी बिल्कुल थोड़ी क्वांटिटी में बच जाना चाहिए। इसका इस्तेमाल आपको सिर्फ जैसे आप सुबह 1 चाय लेते हैं ना, उस तरह से करना है। आप चाहें तो रात को सोते समय 1 कप ले सकते हो और सुबह 1 कप ले सकते हो। आपको भयंकर से भयंकर कफ वाली खांसी में
निजात दिलाएगा। दोस्तों आप चाय की जगह इसको पी लें इस तरीके से बनाकर, बिल्कुल चाय के जैसा टेस्ट रहता है, लेकिन आपको खांसी में इतना ज़्यादा फ़ायदा करेगा, तुरंत आपको आराम लगेगा। तो यहाँ पे मैंने इसको छान लिया है। बस आपको इस तरह से 1 कप का ही सेवन करना है दोस्तों। और इसको पीने के बाद में एक बात आपको ध्यान रखना है कि आप इसके बाद में ठंडा कुछ ना लें, कम से कम 1 घंटे के लिए। और खांसी जुकाम कफ की समस्या है ना, तो आप ठंडा खाना कुछ दिन के लिए छोड़ दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बहुत ही कारगर सा नुस्खा है कफ वाली खांसी के लिए ये। तो यहाँ पे अब हम तीसरा नुस्खा देख लेते हैं। बहुत ही सरल सिंपल है, जो है सर्द गर्म वाली खांसी होती है ना, कई बार जैसे हमने सीताफल खा लिया या फिर अमरूद खा लिया, उनसे सर्दी हो जाती है दोस्तों, और कफ जो है छाती में खरखर जमा रहता है, आवाज़ आने लगती है, तो उसमें ये बेहद फ़ायदा करेगा। बोलते हैं कि गर्मी को गर्म चीज़ के सेवन से ही कम किया जा सकता है दोस्तों। उसी तरीके से अगर आपको सर्द गर्म वाली खांसी है ना, तो यहाँ पे आपको ठंडी गर्म दोनों तरह की चीज़ें लेनी होगी और उसका इस तरीके से इस्तेमाल करना होगा कि आपको वो सर्द गर्म के जैसा ही इफेक्ट पहुंचाए शरीर में। तो मैंने यहाँ पे काली मिर्ची के साथ में जो है केला ले लिया है। काली मिर्ची है, इसकी तासीर जो है हल्की गर्म होती है, और केला तो आपको पता ही है ठंडा होता है दोस्तों। तो हमें क्या करना है, एक केला का छिलका हटाकर फेंकना नहीं है, छिलके समेत ही केला रखना है। लेकिन इस तरीके से एक केले में कम से कम 8 से 10 काली मिर्ची लगाकर आपको छोड़ देनी है। जब पूरी काली मिर्ची इसमें लगा देंगे तो आप केले का छिलका बिल्कुल अच्छे से ढक दें, और इसको आपको ये प्रक्रिया आपको शाम को कर देनी है, और रात भर इसको खुले स्थान में रख दें आप ढककर। ढकना आपको ये कॉटन के कपड़े से है, बस इस पे प्लेट वगैरह नहीं ढकनी है, कपड़े से ढककर रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। सुबह उठेंगे ना आप, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, केले का छिलका हटाना है, और इसमें जितनी भी आपने काली मिर्ची लगाई थी ये पूरी अलग से निकाल लेनी है। ये आपको सुबह फ्रेश होने के बाद में, जब आपका पेट खाली हो ना दोस्तों, उसके बाद में आपको इसका सेवन करना है। पहले काली मिर्ची निकाल कर इनको आप चबा चबा कर खाइए, बिल्कुल बारीक चबा चबा कर आपको ये तसल्ली से खाना है। उसके बाद में ऊपर से आप ये केला खा लें। इससे क्या होगा, जो भी आपकी सर्द गर्म वाली खांसी है ना, देखना आप 3 दिन आजमाना, इसको बिल्कुल ठीक हो जाएगी। जिनको लंबे समय तक खांसी की समस्या चली आ रही है, चेस्ट में बलगम खरखर की आवाज़ आती है, वैसे निकलता नहीं है लेकिन आवाज़ आती रहती है, तो उनके लिए ये बेहद फ़ायदेमंद है। आप अपना कर देखना दोस्तों। आप जिस भी रेमेडी का इस्तेमाल कर रहे हैं, सबसे पहले आपको ये ध्यान देना होगा, चाहे आपको सूखी खांसी की रेमेडी इस्तेमाल करनी है कफ वाली की या सर्द गर्म वाली की, इनको आप खाने के बाद में कम से कम 1 घंटे तक इसके ऊपर आपको कुछ भी नहीं खाना है, सिर्फ इसे पीकर ऐसे ही रह जाना है, खाकर ऐसे ही रह जाना है। उसके बाद में आप अपना जो डेली का खाना है पीना है वो कर सकते हैं दोस्तों। जो शुरू के 2 नुस्खे हैं दोस्तों, उसको आप दिन में 2 बार ले सकते हैं, लेकिन ये केले वाला जो है ये सिर्फ आपको सुबह सुबह खाली पेट ही लेना है। आप इस रेमेडी को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि सभी को जो भी इस समस्या से परेशान है उनको निजात मिल सके। ये आजमाए हुए नुस्खे हैं, बहुत ज़्यादा कारगर हैं दोस्तों, तो आप बिंदास अपना सकते हैं। अगर आपको आज की ये रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।